तो हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक होम थिएटर सिस्टम आया है जो कि जिसके सारे बटन्स काम कर रहे हैं, सॉन्ग प्ले हो रहा है और ये यूनिवर्सल का HT018 मॉडल है। लेकिन हमें इसमें से कोई भी साउंड स्पीकर में सुनाई नहीं दे रहा है। तो चलिए अब हम इसे खोल के देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, क्या फॉल्ट है इसके अंदर और उसे ठीक करते हैं। तो मैं जल्दी से इसे ओपन कर लेता हूँ और चेक करके बता दो कि अंदर क्या फ़ॉल्ट है और हमें ऑडियो सुनाई क्यों नहीं दे रहा है। ऐसे होम थिएटर्स में ज़्यादातर प्रॉब्लम्स यही होता है कि हमारी जो ऑडियो आईसी है वो शॉर्ट हो जाती है या तो कोई कंपोनेंट जल जाता है, उससे वजह से हमें आउटपुट नहीं मिलता है। तो चलो गाइस, मैंने इसे खोल लिया है। अभी मैं चेक कर लेता हूँ इसमें कि सारे वोल्टेज ठीक है कि नहीं और आपको आगे बताता हूँ। तो मैंने इसे पूरा फिज़िकली देख लिया है, ऐसा कोई भी कंपोनेंट फिज़िकली डैमेज या बर्नट जैसे कि जला हुआ कोई भी लग रहा नहीं है। तो मैं इसके सारे वोल्टेजेस मल्टीमीटर की मदद से चेक कर लेता हूँ। तो मैंने चेक कर लिया है, जो हमारे ट्रांसफार्मर से आउटपुट निकलता है AC 12012 और हमारे बोर्ड के अंदर इन हो रहा है, जो कि बाद में DC में कन्वर्ट करता है। तो इसे मैंने चेक किया और देखा कि जो पीछे के साइड ये सोल्डर हुआ है, इसके जो 3 पिन्स है उनमें सोल्डरिंग फ्लक्स लगा था, जिसकी वजह से वो तीनों शॉर्ट हो रहे थे और हमें पावर नहीं मिल रहा था बोर्ड को। तो मैंने मीटर के प्रोब की मदद से उसे साफ़ कर दिया अच्छे से स्क्रैच करके, और ये अभी ये सिस्टम एकदम वर्किंग है। तो देखिए अब सिस्टम बिल्कुल सही काम कर रहा है, साउंड भी आ रहा है और कोई इशू नहीं है। कभी कभी छोटी सी चीज़ जैसे फ्लक्स भी बड़ी दिक्कत बन सकती है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी रिपेयर वीडियोस चाहिए।